Okay, there are two parts to what I am saying now. One is about what we did over the last 3 days, with a little critique on what we saw here, how we should prepare ourselves for the next set of activities and so on. And the second part is about what should be our second set of activities. What will we do after we go back from here? Okay? The way we need to look at any new medium, whether it is a MOOC or whether I ask you to make a presentation, an exhibition on loss of motion, okay, or I ask you to make a slideshow on loss of motion, or I ask you to simply give a lecture on loss of motion, each of this is a story. Each of this is storytelling. And if it is storytelling, then you have in mind with you, there is this particular student to whom I am communicating. This is the way I will go about sequencing it. This is the way I will go about ordering it. This is what I will say first. This is what I will say second, and so on and so forth. Now, the major problem that you people had here, at least most of you who are not familiar with this medium, was that you got a little intimidated by the so many different new things that you had to learn. कहीं लॉगिन करना है, कहीं कुछ और करना है, उसके साथ ही आईआईटी के सिस्टम के अंदर घुसने के लिए दो दो बार लॉगिन करना है. पहले वो कोई वो इंटरनेट कनेक्शन के लिए करना होता है, फिर उसके बाद वो एलडीएपी और दूसरा पासवर्ड जो आता है उसके अंदर करना पड़ता है. उसके अंदर जाने के बाद फिर से सिस्टम के अंदर लॉगिन करना पड़ता है. फॉर्चुनेटली यू हैव मैनेज टू बैटल दैट आउट. ओके, बट कोई भी नया टेक्नोलॉजी जब आता है, आपने देखा वो बहुत सारे लोग जब नए कार लेके आते हैं, वो उसमें वो बटन दबा देते हैं, वो बजने लग जाता है तो वो घबरा जाते हैं कि इसको बंद कैसे करें, और उसमें से 4-5 बटन दबा देते हैं. ओके, ये तो होता है, ठीक है. सो आई वुड बिलीव झिझक धीरे से जाएगा, लेकिन इच्छा नहीं जानी चाहिए. कोई भी नया टेक्नोलॉजी अगर इतना सारा कर सकता है, हजारों लोगों तक एक ही कोर्स जा सकता है, उसके अंदर वीडियो भी हो सकता है, ऑडियो भी हो सकता है, अन्य भाषाओं में भी हो सकता है, इंटरैक्टिविटी भी हो सकता है, तो ऑब्वियसली कॉम्प्लिकेटेड होगा. बाहर से जितना भी सिंपल सरल लगे, अंदर से इट इज कॉम्प्लिकेटेड. हेंस देर आर टू मेनी नट्स एंड बोल्ट्स इनसाइड, एंड इन द बिगिनिंग वी आर एक्सपेक्टिंग कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक नट एंड बोल्ट थोड़ा सा लड़खड़ाएगा. गिवन दिस आई वुड बिलीव that you need to tell yourself that I have only now started my marathon race and that I am going to take some time to reach that point where I am comfortable with this kind of a system. Now, why should I be comfortable? Why should I care about a MOOC? Not because you are some chosen great teacher and so on. Let's not get into that kind of an expert model kind of activity. We are saying we have given you an opportunity. You ask yourself, do you believe that you can use this to take forward a movement that we are trying to create? What is that movement? There are thousands of children in this country who would, for whatever reason, never get to see the right kind of educational input. They might not have the books, they might not have access to something, the teacher might simply choose the wrong kind of video and show it to them. टेक्नोलॉजी होते हुए भी वी माइट नॉट बी एबल टू डिलीवर एजुकेशन, एंड दैट इज वेयर आवर लर्निंग विल होल्ड अस इन गुड स्टेड. वी नीड टू स्टार्ट सिस्टमैटिकली वर्किंग टुवर्ड्स हाउ शैल आई मेक द बेस्ट पॉसिबल एफर्ट सो दैट एवरी चाइल्ड इन दिस कंट्री गेट्स अ चांस टू लर्न फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, वट एवर. मे बी इन अनदर बैच देयर इज गोइंग टू बी ओनली हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस टीचर्स, एंड देयर आई विल यूज वर्ड्स लाइक हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस एंड नॉट फिजिक्स, केमिस्ट्री. दैट्स ओके. I'm saying whatever is that subject domain that I have, society has given me an opportunity to learn this subject. I have read 4 books earlier than all those students, and I want to leverage on this and make the best effort to make a good job. Okay? So don't get bogged down by what experiences that you had with the technology. If all of you have access to internet technology wherever you are, please spend as much time as you can looking at what everybody else has done. In fact, I would suggest all of you go and enroll yourself into as many smaller courses here and there that you can enroll into. Aur usme koi zaruri nahi hai ki aap physics aur chemistry ke courses mein hi jaye. Kutte ka dekhbhal kaise karna hai karke agar koi course chala raha hai to usme bhi shamil ho jaye agar aapko ichcha hai to.
It's not so much on what is the content of the course, but how does anybody else as a presenter of a course present it. जैसे हमको ये बताया गया कि शुरू में एक वीडियो होना चाहिए, तो अगर आप दसों उदाहरण देखेंगे तो आपको एक आइडिया होगा कि शुरू के वीडियो में क्या कहना चाहिए, क्या नहीं कहना चाहिए, कितने मिनट का होना चाहिए, बहुत लंबा का मतलब क्या होता है, कब आपका मन उठ गया उस वीडियो के अंदर से। इस तरह के सवाल उठाने के भी मौके मिलते हैं जब आप दसों वीडियो देखते हैं। तो सीधा सीधा फिल्टर कीजिए, यूट्यूब में 5 मिनट से कम वाले वीडियो को सबको उठा लीजिए, 15 एक ऐसे वाले वीडियो देख लीजिए, आपको आइडिया हो जाएगा कि कब आपका मन जो है उधर इधर भटकने लगता है, और उस वीडियो का विश्लेषण कीजिए कि मन क्यों उठ गया मेरा उधर से, क्या कमी थी उस वीडियो में। तो इस तरह के विश्लेषण करने से आपको भी एक मोटा मोटा आइडिया हो जाएगा कि मैं भी जब किसी कैमरा के सामने बैठूंगा या फिर कोई एक स्लाइड शो बनाऊंगा या फिर कोई एक ग्राफिक एनिमेशन तस्वीर इस तरह की चीज़ों को दिखाऊंगा तो क्या चांसेस हैं कि मेरे जो श्रोतागण हैं वो इसमें से हट जाएंगे। आई बिलीव दिस एक्सरसाइज इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट ऑल ऑफ अस इंडल्ज इन अ लॉट ऑफ प्रैक्टिस। आप बच्चों को जो ड्रिल करवाते हैं वही ड्रिल आपको यहाँ पर करना पड़ेगा। अगर आप लेक्चर दे रहे हैं या ओपन कोर्स वेयर दे रहे हैं या मूक दे रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, आप एक बच्चे को पढ़ा रहे हैं, पढ़ाते वक्त जैसे एक टीम यहाँ पर, उनको लगा कि जब तक हम उसकी पूरी व्याख्या ऑडियो में ना दें तब तक बच्चों को समझ में नहीं आएगा, लेकिन इस माध्यम में तो ऑडियो था नहीं, तो वो उसका विकल्प क्या है, उसको कैसे लगाएं हम उसके अंदर। अब ये जो रिमोट स्टूडेंट आपका बैठा है वो किसी दिन रात को 8 बजे जब उसके पास समय हो जाएगा वो लॉग इन कर जाएगा आपके कोर्स के अंदर, तो पहले पन्ने पे अपने आप उसको सूचना मिलनी चाहिए कि पहला पैराग्राफ के बाद क्या करूं, उसके बाद क्या करूं, ये वीडियो को क्यों देखूं। तो इस तरह के जो निर्देश होते हैं कोर्स के अंदर, जो आप लोग आम तौर पे क्लास में ऑडियो माध्यम को अपनाते हुए कहते हैं, आप बच्चों को निर्देश देते हैं, हर बार कहते हैं कि चलो आज हम ये वाला सीखेंगे, चलिए सब लोग अपना अपना किताब खोलिए, पन्ना नंबर 100 अब इसमें पहला वाला पैराग्राफ पढ़िए, उसके बाद इस तस्वीर को देखिए, इस तस्वीर के बारे में मैं 4 सवाल उठा रहा हूँ, 4 सवालों का जवाब दीजिए, यही करते हैं ना हम लोग क्लास में। तो अगर वो कर रहे हैं तो इस तरह के रिमोट माध्यम पर उसको कैसे करें जबकि मेरे पास ऑडियो ट्रैक नहीं है, है ना। तो इस पर सोचने की बहुत ज़रूरत है कि क्या क्या विकल्प हो सकते हैं। हमने तस्वीर तो बहुत अच्छा चयन कर लिया, तस्वीर वहां पर डाल दिया, क्या तस्वीर अपने आप में बोल लेगा जो बोलना है हम। इसका तरीका एक, मेरे तरफ से एक सुझाव है कि क्या करना चाहिए। आप लोग अपने क्लास में जो भी पढ़ाते हैं आगे चल के अगले हफ्ते में अगले 15 दिन में किसी भी यूनिट को जब आप शुरू करेंगे तो उसका ऑडियो रिकॉर्डिंग कर लीजिए, अपना मोबाइल ऑन कर लीजिए, मोबाइल पर रिकॉर्डर ऑन कर लीजिए या जो भी माध्यम होगा आपके पास ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए, उससे उसका ऑडियो रिकॉर्ड कर लीजिए। सिर्फ एक क्लास का नहीं लेकिन उस लेसन को कंप्लीट करने के लिए आपको अगर 3 पीरियड लगते हैं, 4 पीरियड लगते हैं, 5 पीरियड लगते हैं तो उसका रिकॉर्डिंग कर लीजिए। इससे आपको क्या मिलेगा, इससे ये एक विश्लेषण मिलेगा कि क्लास में कब कब मैं क्या क्या बोलता हूँ। किसी और को मत सुनाइएगा, अपने आप रखिए इसको, ठीक है, अपने आप सुनिए इसको, बार बार सुनिए। बहुत से ऐसे जगह होंगे जहाँ पर आप ऐसे ही इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं किसी को चुप कराने के लिए, या फिर वो दरवाज़ा खुला है उसको बंद कर दो करके बोल रहे होंगे या कुछ और कह रहे होंगे जो अपने पाठ से कोई संबंध नहीं रखता, वो पोर्शंस को अलग कर लीजिए। फिर पूछिए कि जो आपने क्लास के शुरुआत में जो बच्चों के अटेंशन को ग्रैब करने के लिए क्या बोला, कैसे बोला, कौन से वाक्यों का प्रयोग किया। क्लास में आप मास्टर हैं, आपके पास पूरा कंट्रोल है क्योंकि 10 साल से आप पढ़ा रहे हैं वहां पर, आपके पास पूरा अपने आप पर भी कंप्लीट कंट्रोल है। उसके बावजूद हो सकता है कि आप जिन शब्दों का चयन करते हैं, जिन वाक्यों को बोलते हैं, जिस तरीके से बोलते हैं, वो बच्चों को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, उसको जांचने का आपके पास एक मौका मिल जाता है, तो इसको ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद एक 40 मिनट की अवधि में कितना पढ़ाया जा सकता है
और उसका क्रम क्या होगा, पहले क्या करूंगा, उसके बाद क्या करूंगा, उसके बाद क्या करूंगा, कब एक्टिविटी होगी, कब क्वेश्चंस होंगे, कब बोर्ड पर लिखा जाएगा, कब कोई तस्वीर दिखाई जाएगी, कब कोई और तरीके से बच्चों के सवाल लिए जाएंगे, इसका एक विश्लेषण होना चाहिए। हालांकि ये सब चीज़ें हमें बीएड में सिखाई गई थी, कोई नया चीज़ नहीं है ये, लेकिन आज अपना एक स्टाइल जो आपने एक विकसित किया है, जो दसों साल से आपको लगता है कि ये सबसे इफेक्टिव तरीका है क्लास में पढ़ाने का, उसको एक बार जांच लीजिए। अगर आपको उसका मैपिंग हो गया, उसके बाद पूछिए कि ये जो एक नया माध्यम हमें दिया गया है, जहां पर शायद ऑडियो नहीं है, यानी आप बोल नहीं रहे हैं, 40 मिनट आप बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना, तो उसमें इसको कैसे ढाला जाए। पहले जो मैं 2 मिनट में बोल रहा था उसका विकल्प यहां पर क्या है, यहां पर क्या 2 वाक्यों को लिखूं, या फिर वो जो इंट्रो वीडियो है वो इंट्रो वीडियो चला दूं, या फिर एक शुरू में ही एक सवाल पूछ लूं, कैसे पेश करना चाहता हूं मैं उसका इंट्रोडक्शन, उसके बाद क्या करना चाहता हूं, बच्चे को कैसे पता लगेगा स्टेप से दूसरे स्टेप कैसे जाऊं, या कब जाऊं, या क्यों जाऊं, तो उस तरह के निर्देश आपके कोर्स में कहां पर होने चाहिए, और यहां पर कैसे प्रस्तुत करनी चाहिए उसको। क्या वहां पर एक थॉट बबल जैसा कुछ बना के लिखेंगे आप, क्या आप उसको किसी और रंग में पेश करेंगे, क्या उसका फॉन्ट बदल देंगे ताकि सबको पता लग जाए कि ये जो इस तरह के फॉन्ट में लिखे जाते हैं ये सब निर्देश हैं, इसका कोई रूल नहीं, इसको आपको प्रयोग करके देखना पड़ेगा कि जो हम प्रस्तुत करना चाह रहे हैं वो बच्चों तक पहुंचेगा कि नहीं पहुंचेगा। उसके बाद बच्चों को शामिल कीजिए उसमें, बच्चों को छोड़ दीजिए उसके सामने और पूछिए उनसे कि भैया आप अगले स्टेप पे गए कि नहीं गए, नहीं गए तो क्यों नहीं गए, अपना इंस्ट्रक्शंस को बदलने का मौका मिल जाए। आई बिलीव दिस इज एन एक्सरसाइज विच विल हेल्प अस बिकम कंफर्टेबल विथ वॉट वी कॉल कम्युनिकेशन इन अ डिफरेंट मीडियम। ऑल ऑफ अस हैव बिकम कंडीशनड टू अ पर्टिकुलर वे ऑफ कम्युनिकेटिंग, वी यूज ऑडियो एंड वी यूज द ब्लैक बोर्ड, वी हैव अ वे इन विच वी कंबाइन दीज टू। एक इनएक्सपीरियंस टीचर को हमने कभी यहाँ पर बुलाया नहीं है, जितने भी लोग हैं यहाँ पर सभी एक्सपीरियंस्ड हैं। इनएक्सपीरियंस टीचर क्या करता है, बोर्ड के तरफ इसलिए मुड़ता है कि उनको बच्चों से डर लग रहा होता है उस समय, है ना, तो वो उस तरह की स्थिति नहीं है यहाँ पर, राइट। तो आप लोगों को पता है कब जाके बोर्ड पे क्या लिखना है, और बोर्ड पे जो लिखते हैं वो क्या लिखते हैं देख लीजिएगा, कहाँ लिखते हैं बोर्ड पे, कैसे उसको क्रमबद्ध रूप में यहाँ पर पेश करना है। हमने आपको स्क्रीन पे बांध के रखा है कि बस इतने में ही बताते चलो जो भी बताना है आपको। जैसे ही आपने ऊपर के बार में सेकेंड वाला बटन दबाया तो पहला वाला बटन चला गया आपका, यानी वो कंप्लीट स्क्रीन वहां से उठ गया, बोर्ड पे आप जो बाएं तरफ लिखे हैं वो दाहिने तरफ जब लिख रहे हैं तब भी दिख रहा है वो चला गया। तो इस तरह के हमें एक एक्सपीरियंस आनी चाहिए कि ये जो नया माध्यम है इसको मैं कैसे कंट्रोल करूं, और क्लास में जितना कंट्रोल मेरे पास है ऑडियो के ऊपर, रिटन वर्ड के ऊपर, बच्चों के ऊपर, उसी तरह का कंट्रोल मुझे इस कोर्स में भी आ जाए। आई वुड बिलीव दिस वुड बी अ वेरी गुड एक्सरसाइज इफ यू कैन इन्वेस्ट टाइम एंड एफर्ट ओवर द नेक्स्ट मंथ और सो, सो दैट ऑल ऑफ यू हैव अ वेरी क्लियर अंडरस्टैंडिंग ऑफ हाउ आई विल यूज द MOOC प्लेटफॉर्म टू कम्युनिकेट वट एवर आई एम कम्युनिकेटिंग। द नेक्स्ट पॉइंट, वॉट विल वी डू इन द नेक्स्ट सेट ऑफ स्टेप्स। देर इज ऑलवेज अ कन्फ्यूजन अबाउट हु इज गोइंग टू बी डूइंग वॉट एंड हु इज गोइंग टू बी कंट्रोलिंग दिस एंड सो ऑन। So we have tried to evolve a model. First of all, what is that large picture that we want to achieve? We want to have courses for every single topic in the school curriculum, in every possible language in which India teaches her children. Now, that's a tall claim. Hazaron mein ho jayenge is tarah ke courses. Okay? To aapka zimma kya rahega aur pura dhancha kaise banega? Unlike the IIT courses, where an individual is called to write up a course because that person is considered an expert in that subject and for the last 30 years has been teaching this subject and is considered an authority on that. Again, there is no guarantee that if I had 5 thermodynamics courses, all of them would have been equally effective. In every IIT, thermodynamics is being taught. Okay? One of them would be more popular than the other, for reasons which is connected to various other things. So we will not be following that kind of a model. We are creating a banner under which all these school courses will happen,
And that banner is the National Repository of Open Education Resources. Who does it belong to? It belongs to all of us. Okay? This requires the kind of lab that you have seen. This requires the kind of infrastructure of managing the edX platform, of doing various other technological things that are required with this. So therefore, that has to be located somewhere. And we will try to locate that currently in the NCERT. Immediately, it will be in the CIIT. In the next 3-6 months, we are expecting that a similar studio and a similar lab will come up in each of the regional colleges. So therefore, there would be 6 centers available to us. आगे चल के हो सकता है कि इसी तरह का हर ZIET में, हर DIET में, हर कहीं और जगह में भी इस तरह की उपलब्धियां हो जाए और उस समय आपको ट्रैवल करना नहीं पड़े. Now, how will we go about mapping out these things? I would expect that each of you, after having done this personal exercise of testing yourself out and saying, yes, I know how to make a MOOC. तो शुरुआत में हम आपसे एक जो फॉर्म भरवाएंगे उसमें ऊपर पहला वाक्य ये रहेगा, आई हियर बाय सर्टिफाई दैट आई एम कॉम्पिटेंट टू क्रिएट अ MOOC. सेल्फ सर्टिफिकेशन काफ़ी है, उसके लिए एफिडेविट देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. ठीक है ना? आप अपने तरफ से एक प्रस्ताव रखेंगे कि मैं फलाना टॉपिक पे एक कोर्स बनाना चाहता हूँ. इस संदर्भ में थोड़ा सा आप लोगों ने जो चयन किया था टॉपिक्स का, उस पर आते हैं. अभी तक क्योंकि हमारे पास सिर्फ 2 ही दिन थे, तो टेक्स्ट बुक का एक पूरा चैप्टर को उठा लिया हमने और ये नहीं सोचा कि इसको क्यों पढ़ाना चाहिए या क्या टेक्स्ट बुक से ये बच्चे को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है. हम लोगों का कॉन्टेक्स्ट क्या है? हालांकि मैं हर बच्चे को रीच करना चाहता हूँ, मोटे मोटे तौर पर मेरा बच्चा स्कूल में है और कोई गारंटी नहीं है कि वो 9वीं क्लास का बच्चा जो कभी स्कूल ही नहीं गया है, यानी 13, 14, 15 साल का बच्चा जो स्कूल नहीं गया है, वो आकर आपके वर्क एंड एनर्जी वाले कोर्स में एनरोल कर लेगा. यानी कम से कम आजकल में मैं उस तरह के स्टूडेंट के बारे में नहीं सोच रहा हूँ, मैं उस स्टूडेंट के बारे में सोच रहा हूँ जो आपके क्लास में है. उसको इससे क्या मदद मिल सकता है? ओके, तो उस संदर्भ में हम इसको सोच रहे हैं. तो जो उसके पास तो टेक्स्ट बुक है और उसके पास आप भी उपलब्ध हैं टीचर, तो आप पढ़ा रहे हैं, आप कुछ गतिविधियाँ क्लास में कर रहे हैं, तो इससे ऊपर उठकर कौन सा ऐसा इंफॉर्मेशन मैं दे सकता हूं बच्चों को जो आपके कोर्स के जरिए आ सकता है? दिस इज व्हाट वी शुड बी एस्पायरिंग फॉर. फॉर इंस्टेंस, आई जस्ट साइट अ कपल ऑफ एग्जांपल्स. वी पिक्ड अप द सेल थिंग. पूरे सेल के पार्ट को पढ़ाने के बजाय मैं अगर उसमें से मान लीजिए सिर्फ सेल वॉल ले लेता हूं. सेल वॉल इज अ ग्रैंड नेचुरल मैकेनिज्म फॉर फिल्टरिंग आउट एनीथिंग विच इज फॉरिन, एनीथिंग विच इज एन एनिमी टू द सेल. इट्स अ ब्यूटिफुल मैकेनिज्म. उसके अंदर ना कोई फॉरेन बॉडी को अंदर घुसने दिया जाता है, ना ही कभी अपने आप को नुकसान करने वाला कोई चीज होने देता है. ये होता कैसे? इसके पीछे एक अच्छा ब्यूटिफुल कहानी है. उस कहानी को अगर हम प्रस्तुत कर सकते हैं ऑडियो विजुअल रूप में, एनिमेशन के रूप में, इंट्रैक्शन के रूप में, जिस भी तरीके से, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क का जो गाइडलाइंस हैं उसके अंदर जो एक गाइडलाइन है गोइंग बियॉन्ड द टेक्स्ट बुक, उस गाइडलाइन को हम फुलफिल कर सकते हैं. सिमिलरली अंदर चलते हैं सेल के अंदर, आप कहते हैं कि देर इज अ पावर हाउस अवेलेबल इन साइड देर. ATP ADP साइकिल्स चलती हैं, क्रेब साइकिल चलती हैं, उसके अंदर से कुछ एनर्जी निकलता है, बहुत आसानी से कह के चले निकल जाते. हाउ डिड यू डिस्कवर दिस? हाउ डिड समबडी फाइंड आउट अबाउट सच थिंग्स? Is it done through chemical reactions? This is such a small thing sitting there. How did somebody find out that in this small thing all these things are happening? Textbook mein ye sab dalenge to textbook 5000 page ka banega. Isliye nahi dala jata. Lekin yahan par ek madhyam hai ek supplementary information lane ka. Uddesh kya hai? Uddesh ye hai ki bachchon mein science ke prati ek ruchi paida ho. Agar aap science ke teacher hain to aap itihas ke teacher hain, waise hi kijiye ki itihas mein ruchi paida ho. आगे जानने की इच्छा जागरूक हो उनमें से, है ना? सो दिस इज द डायरेक्शंस इन विच वी आर मूविंग. सो व्हाट इज द सिस्टम दैट वी विल एवॉल्व? आपके तरफ से एक प्रस्ताव आएगा कि मैं फलाना कोर्स करने के लिए तैयार हूं और मैं करना चाहता हूं. हम उस प्रस्ताव को और 5, 6, 10 टीचर्स को दिखाएंगे और उनसे टिप्पणी लेंगे कि ये वाला जो प्रस्ताव है, इस प्रस्ताव को वैसे ही ले लें या फिर उसमें और भी कुछ बदलाव कर इसको ले.
और आपके साथ उस इंस्ट्रक्टर टीम को जोड़ देंगे, और यह सब वर्चुअल होगा जब तक प्रस्ताव माना नहीं जाएगा कि हाँ इसके ऊपर कोर्स होना है। उसके बाद जब कोर्स बनाने की बारी आएगी तो हम आपको CIT ले आएंगे। कैसे ले आएंगे वो हम पर छोड़िएगा, आज यहाँ तक पहुँचाए हैं तो वहाँ पर भी पहुँचा लेंगे आपको, ठीक है ना। तो ये जो टीम होगा जो एक पर्टिकुलर कोर्स करने वाला होगा उस कोर्स टीम को हम CIT ले आएंगे। वहाँ पर आपको ऑडियो चाहिए, वीडियो चाहिए, एनिमेशन चाहिए, जो भी टेक्नोलॉजी आपको चाहिए वो सब उपलब्ध हो जाएगा। और ये 5, 6, 10 लोग जितने भी जुड़े होंगे उस कोर्स के साथ, आप लोग सब मिलकर उस कोर्स को बनाएंगे। कोर्स को बनाने के बाद उसको वहाँ पर जब लॉन्च करेंगे तो जहाँ पर भी आप हैं, आपको पता है कि फर्स्ट वीक में आपको फलाना मेंटरिंग करना है उसके साथ या फलाना इंटरेक्शन करना है, तो आप उसको कर लेंगे। उसके बाद उसका अगर कोई और प्रस्ताव रखता है कि मैं ये कोर्स बहुत अच्छा है, इसको मैं बंगाली में अनुवाद करना चाहता हूँ, तो गो अहेड, विल गिव यू द राइट्स टू कम एंड डू दैट। सो देयर विल बी अनदर टीम विच विल बी डूइंग दैट काइंड ऑफ इट। सो वी विल कंटिन्यूअसली क्रिएट अ मैकेनिज्म वेयर बाय CIT विल स्टार्ट होस्टिंग स्मॉल टीम्स ऑफ पीपल एट अ टाइम who will be working on 2, 3, 4 different kinds of courses, and over a period of time we'll ensure that all these courses come up there. Okay, so this is the general mechanism that we are looking at. First step, I want all of you to prepare yourself to become MOOC creators and MOOC instructors. Uske liye jo bhi anubhav chahiye wo anubhav aap prapt kar lenge. Second step, you will make a proposal if you are interested. और कोई ज़रूरी नहीं है कि टेक्स्ट बुक में से उठाकर ही इसी पन्ने के ऊपर ही करना है कोर्स। जैसे मैंने कहा कि आपको अगर बहुत फूलों पर, मान लीजिए बहुत इच्छा है, फूलों के बारे में बहुत जानने की इच्छा है, तो आप उसके ऊपर एक कोर्स चलाइए। वी कैन ऑलवेज कनेक्ट इट एज अ सप्लीमेंट्री मटेरियल टू सम पोर्शन ऑफ आवर सिलेबस, देयर इज नो प्रॉब्लम अबाउट दैट। प्रस्ताव जब रखेंगे वो एक्सेप्ट हो जाएगा तो देन वी विल गो अहेड एंड डेवलप दैट। Alright, this is the general mechanism that we are looking at. So we are not looking at you people sitting in your schools and trying to create a MOOC. But you are making a proposal, therefore you are committed to developing that course as soon as you make a commitment. Aur agar main pura wahan par list de dun aur kahun ki iske liye prastav aamantrit hai aur aapne pehle button nahi dabaya, to aapko mauka nahi milega. It's as simple as that. Somebody else will take it away. I have no issues about that. Mujhe course chahiye. है ना, बट वी हैव चोजन यू, सो देयरफॉर वी बिलीव दैट यू विल गेट अ चांस टू डू दैट। सो प्लीज रेडी योर सेल्फ, ऑप्ट फॉर दिस काइंड ऑफ अ थिंग, मेक अ प्रपोजल एंड वी विल स्टार्ट डेवलपिंग दीज कोर्सेज। एट दैट पॉइंट इन टाइम वॉट इज द डेप्यूटेशन रिक्वायर्ड, वॉट इज आवर रूल्स रिक्वायर्ड, वॉट विल बी द पेमेंट्स डन, ऑल दैट इज माई प्रॉब्लम, नॉट योर प्रॉब्लम। ठीक है, कोई शक या कोई सवाल? मैंने कहा था ना वो पहले एक वाक्य के ऊपर आपको टिक करना पड़ेगा, क्योंकि जब आप मेरे वीडियो स्टूडियो में बैठेंगे तब भी मैं रिजेक्ट कर दूंगा ना, तो उसके लिए जब तैयार हैं आप तब करेंगे। बेसिकली क्या है कि अभी जब ये MOOC लॉन्च होगा तो कम से कम ये जो टॉपिक्स हैं इन टॉपिक्स को थोड़ा बहुत ठीक करके हम एज ए टॉपिक हेडिंग वहाँ पर रिलीज कर देंगे। यानी ये टॉपिक्स तो ओपन है ही, पहले 6 टॉपिक्स, ठीक है। अब इस टॉपिक के ऊपर कौन लिखेगा इस पर छूट है। ओके, ऑब्वियसली अगर मैं यहां पर डाल दूं तो इसका मतलब है कि कभी ना कभी मुझे स्टार्ट करना ही पड़ेगा, और उसके लिए बहुत समय नहीं देने वाले हैं ये लोग, 2-3 महीने दे देंगे ज्यादा से ज्यादा। डिसंबर इज समथिंग दैट आई वुड बिलीव दैट अवर कोर्स शुड बी रेडी फॉर लॉन्च, इजंट इट? सो वी शुड बी रेडी बाय दैट। एनीथिंग एल्स? ओके, थैंक यू। बाय द वे, डोंट वरी अबाउट that I did not succeed in this, I did not do this, I could have done this better and so on and so forth, because that is not why you were brought here. You were brought here to be exposed to a new way at the world. Till date you were told that you are capable of teaching only 50 people. Now we are saying you could perhaps be capable of teaching 50,000 people at a time. Okay, we want you to learn this new medium, we have introduced you to that. At best, we have taken you inside an aircraft and said, इसको aircraft कहते हैं, यहाँ पर यहाँ बैठते हैं, यहाँ पर सीट की पट्टी ऐसे बांधते हैं, ठीक है ना? This is all that we have done. We have introduced you, we have taken you on a guided tour of a MOOC. We have let you sample it, and different people now have a personal realization कि मुझे इसमें क्या-क्या कठिनाइयाँ आ सकती हैं.
और जब आप वापस जाएंगे तो ये लोग तो है ही नहीं, तो इसलिए वो यू डोंट हैव टू कंपेयर योर सेल्फ विद देम. ओके, ईच वन ऑफ यू गेट ऑन टू अ पर्सनल जर्नी. आई एम श्योर ऑल ऑफ यू आर वेरी केपेबल ऑफ गोइंग ऑन दिस जर्नी. ओके, एंड आई लुक फॉरवर्ड टू योर प्रपोजल्स. थैंक यू.